بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم السلام عليكم प्यारे दोस्तों इल्म नाफ़े चैनल में आपको खुश आमदीद मेरा नाम मोहम्मद अहसानल सज्जाद है और सिलसिले नबी सरतुलनबी सल्हुल वसल्लम की इस वीडियो में हम कबाइल असद और बनु किनाना की शाखों की तफसील देखेंगे गुज्त वीडियो में हमने कबाइल खिंदिफ यानी इलियास बिन मज़र की औलाद की तफ़ी शुरू की थी और मैंने अर्ज़ किया था कि लियास के बेटे मुद्रिका के दो बेटे हुए जो हुजैल और खुजैमा पर मुश्तमिल थे आज की वीडियो में हम खुजैमा से आगे बढ़ेंगे दोस्तों खुजैमा की औलाद में तीन बेटे हुए जिनके नाम हाउन असद और किराना थे हाउन बिन खुजैमा की औलाद में कबाइल अज़ल और कारा मशहूर हुए इन कबाइल का जिक्र गजवा रजिय या हादस्य रजिय में आता है जिससे शरिय मरसद बे नबी मरसद रजील तन भी कहते हैं इसका मुख्तसर वाक़ कुछ इस तरह है कि इन दोनों कबाइल यानी अजल और कारा के कुछ लोग गज्व के बाद सफ़र संचार हिजरी के महीने में नबी करीम सल्हु वसल्लम के पास आए और अपने कबाइल में तबलीग इस्लाम की गर्ज से चंद मोलम तलब किए आप सल्हु वसलम ने छः मुसलमान जबकि कुछ रिवायात के मुताबिक दस मुसलमान इनके साथ भेज दिए जिनकी क़्यादत मरसद बिन अबी मरसद रजी अल्लाह तन जबकि बुखारी शरीफ की रिवायत के मुताबिक हज़रत आसम बिन साबित सबित रजील्ल्ला त के सपुर की जब ये लोग आसफान के करीब बनु हुज़ैल के कुएँ रजी के पास पहुँचे तो इन लोगों ने मकारी और बदहदी करते हुए बनु हुजैल की शाख बनहान के लोगों को सहाबा पर हमले के लिए पुकारा जिन्होंने हमला करके बास सहाबा को वहीं पर शहीद कर दिया जबकि बास को कैदी बनाकर ले गए और मक्के में फ़रोख्त कर दिया जिन्हें गज्वे बदर में क़त्ल होने वाले कुरैश के उसा ने बदले के तौर पर ख़रीद कर शहीद कर दिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस वाक़े पर सख्त रंज पहुंचा, जिसके नतीजे में आप अलैहि वसल्लम कुछ अरसे बाद 200 सौ सहाबा को लेकर इंतकाम की गर्ज से उसी मकाम पर पहुँचे, जहाँ आपके सहाबा को शहीद किया गया था जिसे गज्वः बनी लहियान कहा जाता है इसका जिक्र इन शह अपने मकाम पर आएगा अब हम आते हैं बनु असद की तरफ दो बनु असद बिन खजैमा अरब के मशहूर और ताकतवर कबाइल में से एक हैं जमाने जाहलीत में ये लोग नजद में जबाल तई के अतराफ में रहते थे इस कबीले पर कंदियों की हुकूमत थी इन्होंने उनके बादशाह हजुर बिन हारिस को कतल कर दिया जिसके बाद उसका बेटा कैस जो अरब का सबसे मशहूर शायर है अपने बाप का बदला लेने और सल्तनत को कायम रखने में नाकाम रहा इस तरह कंदियों की हुकूमत खत्म हो गई इसका तस्करा बन के मशहूर शायर और साहिबुलमका अबीद बिन अब्रस ने अपने मशहूर कसीदे में भी किया है खिलाफत रास्ता के दौर में बन असद के अक्सर लोग इराक़ की तरफ हिजरत कर गए इस कबीले के लोग हजरत अली रजी अल्लाह तन की खिलाफत में लड़ी जाने वाली जंगों में उनके साथ शामिल रहे इसी तरह वाक़ करबला में भी ये लोग हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तन के साथ रहे इसी वजह से अहल तशी इनका बहुत अहतराम करते हैं बाद के ज़माने में इनके अक्सर लोगों ने शिया मजहब कबूल कर लिया और आज तक उसी पर क़ायम है दोस्तों सौ बन के मशाहिर में नबी करीम सलील्ला वसल्लम की जोजा और उमुल मोमिनीन हज़रत ज़ैनब बिन तश रज़ी अन्हा हैं जो आप की फूपी जात भी थी इन्हें आपके आज़ाद करदा गुलाम और मुँह बोले बेटे हज़रत जैद बिन हारसा रजी अल्ला ने तलाक दी थी जिसके बाद आपने इन्हें अपने निका में ले लिया इनके निका की खास बात जिस पर ये दीगर अजवात पर फख्र भी किया करती थी ये थी

जिसका तर्जुमा यह है फिर जब जैद ने उससे कोई हाजत मुत्ल न रखी यानी उसको तलाक दे दी तो हमने तुमसे उसका निकाह कर दिया ताकि मोमिनों के लिए उनके मुँह बोले बेटों की बीवियों के साथ निकाह करने के बारे में जब वो उनसे अपनी हाजत मुत्ल न रखें यानी तलाक दे दें कुछ तंगी न रहे और अल्लाह का हुक्म वाक़ होकर रहने वाला था दो सौ बनद के दीगर मशाहर में शुजात और बहादरी में बेमिसाल शख्सियत और सहाबीय रसूल हजरत ज़रार बिन अजौल रजी अल्लाह त और उनकी बहादुर बहन खौला बिन तज़ रजील है। शाम की फतवाहत में मौीन ने इन दोनों बहन भाइयों की बहादरी का जिक्र नुमाया तौर पर किया है इसके अलावा इस कबीले के एक और सहाबी हजरत व काकाशा बिन मेहसन रजी अल्लाह त हैं जिन्होंने गज् बद्र और दीगर मशहूर अज़वात में गैर मामूली जाँबाज़ी और शुजात का मुजाहरा किया बनु असद की सरकूबी पर मामूर हुए और फितने अर्तदात के ज़माने में जंग बज़ाखा में लड़ते हुए शहीद हो गए ये जंग बनु असद ही के शख्स चलह बिन खवालद और उसके लश्कर की सरकूबी के लिए हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तन की कमान में लड़ी गई चलह बिन कवालिद असदी इस्लाम लाने के बाद न सिर्फ मर्तद हो गया था बल्कि नबूत का झूठा दावा भी किया जिस पर हजरत अबू अबूबकर रजी अल्लाह तन ने इसकी सरकूबी के लिए हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तन को भेजा ये शकस्त के बाद शाम फरार हो गया लेकिन बाद में फिर इस्लाम ले आया और हजरत उमर रजील्ला के दौरे खिलाफत में जंगसिया और जंग नहावंद में बड़ी बहादुरी से लड़ा और बिल जाम शहादत नोश किया दो सौ खुजैमा बिन मुद्रिका के तीसरे बेटे के नाना थे जो नबी करीम सल्हु वसम के आबा में से हैं चार बेटे हुए जिनके नाम नजर अब्द मनात मालिक और मलकान हैं इनमें हर एक से अलग अलग, अलग कबाइल वजूद में आए जिनमें सबसे ज़्यादा काबिल जिक्र बनु नजर और बनो अब्द मनात हैं नज़र बिन के नाना अक्सर महर्रखीन के मुताबिक कबीले क्रैश का जद्द आला है और क्रैश की तमाम शाखें इसी से निकलती हैं जबकि बनु अब्द मनात कसरत के अतबार से किनाना की सबसे बड़ी शाख है अब्द मनात के बेटे बकर से बनु बकर बिन आपद मनात वजूद में आए जो अरब के बड़े कबाइल में से एक हैं दोस्तों ये वही बनु बकर हैं जो बनु खजा के सख्त हरीफ थे और सुल हदैबिया की रूस क्रैश के इतिहादी के तौर पर माहे में दाखिल थे इसदे के दो साल बाद इन्होंने कुरैश के कुछ लोगों के साथ मिलकर बनु ख़ुजा पर हमला कर दिया और उनके बीस लोग कत्ल कर दिए जिस पर रसूल सल्ला वसलम ने मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर दस हज़ार सहाबा के लश्कर के साथ मक्का पर हमला कर दिया और इस तरह मक्का फतह हुआ इस कबीले की मशहूर शाखों में बनु जमरा बनुद्ल बनु, बनु लईज और बनो अरीज हैं बनो जमरह के लोग अबा के गर्दो नवाह में मुकम थे जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा माजदा हजरत आमना बिनते तव मदफून थी मदीना तशरीफ़ आवरी के बाद सबसे पहले जिस गजवे पर हजूर सल्ला वसम बनफ़ नफीस तशरीफ ले गए वो यही या गज्वः वदान है यहाँ आपको मतलूबा मकसद तो हासिल न हुआ लेकिन आपने यहाँ पहुँच कर बन वज़ के साथ सुलह का माह किया जिसकी बाकायदा दस्तावेज़ तैयार की, की गई दोस्तों बनो ज़मर की एक मशहूर शाख गफार हैं जिसकी मशहूर और नामी ग्रामी शख्सियत सहाबी रसूल हजरत अबू ज़र गफ़ारी रजील तन है इस्लाम लाने वालों में आपका चौथा या पाँचवा नंबर था इस्लाम कबूल करने के बाद अपनी कौम में लौट आए और हिजरत तक वहीं रहे आपसे बहुत सी अहादीस मरवी है रसूल सल्ला वसलम की वफ़ात के बाद शाम चले गए यहाँ तक कि आपका हज़रत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तन के साथ किसी बात पर इख्तिलाफ हो गया जिस पर हज़रत उस्मान बिन आफ़ान रजी अल्लाह अन ने आपको मदीना बुलवा लिया फिर आपने मकाम रबजा में कयाम फरमाया और बकिया ज़िंदगी वहीं रहे यहाँ तक कि सन बत्तीस हिजरी में आप इस दार फ़ानी से कूच कर गए दोस्तों बनु मालिक बिन कनाना की खास बात यह है कि इनमें एक शाख बनो फ़ुकैम बिन आदि थी जिन्हें अहलसी कहा जाता है ये लोग हरमत वाले महीनों में जिनकी तादाद चार है बदल करते थे जिसे नसी कहते हैं और जिसका ज़िक्र क़ुरान पाक की सूरत तोबा में भी मौजूद है जैसा कि इरशाद खुदाबंदी है ويحرمونه عاما ليواطئوا عده ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء اعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين جس کا ترجمہ ہے كُفر مہینوں کا آگے پیچھے کر دینا کفر میں اضافہ کرتا ہے इससे काफ़िर गुमराही में डाले जाते हैं एक साल तो उसको हलाल कर लेते हैं और एक साल उसी को हरमत वाला कर लेते हैं ताकि अल्लाह ने जो हरमत रखी है उसकी गिनती पूरी कर लें फिर उसे हलाल बना लें जिसे अल्लाह ने हराम किया है उन्हें उनके बुरे अमाल भले दिखा दिए गए हैं और अल्लाह काफिर लोगों को हदायत नहीं दिया करता दोस्तों इन अहलसी में सबसे मशहूर और आखिरी शख्स अबू सुमामा जनादा बिन औफ बिन उमैया के नानी था जिसे कलम्बस भी कहा जाता है और जो हज के बाद लोगों में आइंदा साल के हरमत वाले महीनों का ऐलान करता था फिर इस्लाम ने आकर अरबों के इस रिवाज को हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया दोस्तों इसके साथ ही मैं आज की वीडियो का अखता करता हूँ इससे अगली वीडियो में इंशाला हम रसूल सल्ला वसलम के कबीरा खुराश और उसकी मशहूर शाखों की तफसील देखेंगे तब तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वर्का